इस जल में नहाने से कट जाती है व्याधा, कहते हैं श्याम कुंड की भी एक है गाथा। प्रगटा था शीश श्याम का है कुंड जिस जगह, एक गाय रोज आके रुक जाती थी यहाँ। पीते थे शाम रोज दूध थन की धार से, निकला था शीश श्याम का भूमि के